तो गाइस पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। क्योंकि दोस्तों अगर आप यूट्यूबर हो या कोई कंटेंट क्रिएटर हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मतलब हेल्पफुल होगी। क्योंकि दोस्तों जो यूट्यूबर होता है, कंटेंट क्रिएटर होता है, तो जब वीडियो अपनी एडिट करता है तो मतलब उन्हें ये साउंड इफेक्ट की ज़रूरत पड़ी जाती है। क्योंकि इससे दोस्तों मतलब आपकी वीडियो काफ़ी मतलब अच्छी और काफ़ी अट्रैक्टिव हो जाती है। तो जो 20 साउंड इफेक्ट मैं आपको देने वाला हूँ मतलब वो सारे क्रिएटर यूज़ करते ही करते हैं और मैं भी यूज़ करता हूँ। अगर आप मेरी वीडियो को देखते होंगे तो मैं मतलब हर वीडियो में कुछ ना कुछ साउंड इफेक्ट दे ही देता हूँ। तो इन साउंड इफेक्ट का डाउनलोड करने का बहुत ही आसान तरीका है। मैंने डिस्क्रिप्शन में मतलब डाउनलोड लिंक दे रखी है ऊपरी, या कमेंट में पिन भी कर दी है, तो आप वहां से इजीली डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइस अगर आप YouTube से रिलेटेड और भी वीडियो देखना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, उन टॉपिक के ऊपर वीडियो बना दूंगा। अगर आप साउंड इफेक्ट सुनना चाहते हो तो वीडियोस को 1 मिनट और देखते रहो। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही और मिलते हैं अगली किसी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय।